एक किसान के पास एक मुर्गी थी जो अंडे देती थी और उन अंडों से बच्चे निकलते थे। लेकिन किसान को और ज्यादा चूजे चाहिए थे। उसने लालच में आकर मुर्गी को एक दवा दे दी। उस दवा के बाद मुर्गी बहुत ज्यादा बच्चे देने लगी। किसान का फार्म चूजों से भर गया। मुर्गी के बच्चे अब पूरे गांव और शहर में फैल गए। हर तरफ सिर्फ चूजे ही चूजे नजर आने लगे। आखिरकार रेस्क्यू टीम आई और मुर्गी को पकड़कर दोबारा एक दवा दे दी। उस दफा मुर्गी ठीक हो गई, मगर वो रोने लगी। और आखिर में, आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया